हरिः वेदे रामायणेश्चैव पुराणे भारतेस्तथा आदौ चन्ते च मध्ये च हरिः सर्वत्र गीयते। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये। यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तन्वन्ति दिव्यैः स्तव्यैः वेदैः साङ्गपदक्रमोपनिषदैः गायन्ति यं सामगाः। ध्यानवस्थितगतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनः यस्यान्तनविदुसुरासुरगणैः देवाय तस्मै नमः। नमो ब्रह्मण्यदेवाय गोब्रह्मण्यहिताय च गोविन्दजगद्धिताय कृष्णाय गोविन्दाय नमो नमः। व्यासं वसिष्ठनप्तारं सक्तपौत्रामकल्मषं पराशरात्मकं वन्दे सुखतातं तपोनिधिं। त्वं देवशस्त्रापरिनिष्ठितशुद्धबुद्धिं चरमाम्बरं सुरमुनीन्द्रनृतं कवीन्द्रं कृष्णोत्तिशं जनकपिङ्गलजटाकलशं व्यासं नमामि शिरसा तिलकं मुनीना। नमस्कार दर्शक बंधु, आपण मानंकु आमर कार्यक्रम महाकाव्य पद्म पुराण कथा पाठ रे आपण मानंकु स्वागत जनाउछि। आंबे धारावाहिक भावे ही महाकाव्य पद्म पुराण पाठ करूछु। आमर आशा आपण नित्य श्रवण करुछंती। आमर कार्यक्रम यदि आपनकु उपादेय ज्ञानवर्धक लागुछि निश्चित आमर चैनल टी को आपण सब्सक्राइब करंतु। आमर वीडियो टी को आपण आपनकर ज्ञाती कुटुंब निकटंकु शेयर करंतु। निजर सुचिंतित मतामत कमेंट बॉक्स रे लिखंतु। आज आसंतु आमे आलोचना करिबा वीरभद्र और समभद्र चरित एवं सर्वेश्वर विप्र एवं मंजुकला चरित। आमे गत वीडियो रे वीरभद्र समभद्र चरित विषय तांकर आलोचना करितलु। वर्तमान देखिबा सर्वेश्वर विप्र एवं मंजुकला चरित। मोर पूर्व पातक शुणन रूपवर जन्मिथिली विप्र घरे सौराष्ट्र देशर। सर्वेश्वर बोली जानी विप्रवर थिले विवेकी धामक बहु शास्त्र ही जानई। एही भाज्या नाम होइथिला मंजुकला। सुकुली न पतिव्रता जसरे निर्मला। विद्याधन बयसरे सर्व होई मत। सेवा न करी अवज्ञा कली तात मात। दुर्मुख मो पिता नाम पाप परायण। पाषाण्ड मूर्खरु मूर्ख अटई से पुण। धर्मपथ छाड़ी पिता धर्म करई। चौरवृत्ति आश्रे करी सर्वदा जियई। एही दश देखि तांकु करिली बारण। ए कारण न से बई पितांक चरण।
विद्याधन बयस गर्भरे मुहि हेली जानी दिने हे मातांको सेवा न कलई पुणी सेई पापे दूते मते आंटे बांधी नेले बहुत कषण दे जम आगे देले देखी जम चित्र गुपतंकु बेगेराई बोइले हांक पाप बुझ पांजी भेई बुझी से कहिले शुण कालदंड धारी पितृद्रोही पूर्वे ही पापी विप्र नारी पर सगर जे महापापी ब्राह्मण चारिंकु पकाई ने नरक कुंडेण से दुहिंक संगे मुए भारी जागु घेनी भोग कली कोटि सहस्र जोग नर्क पुणी एका नर्क कुंडे जान चारि हे पड़िलु तहु आम्भे दुहे गुद्र रूपे जात हेलु आम्भर ए पाप पूर्ण केबे नाश जीव सर्वदा भक्षण करुअछु मृत सब पापरु उद्धार नही एपर संसगरे झिंटिका रूपरे जन्म हेले मे दिनी रे धन्य पुण्यवंत पाप कर्म से भुंजिले सुलभ जनी रे जन्मी शुभ कर्म कले पूर्व पुण्य ताहांकर हेलासी आग गंगा देवी ताहांकु जे कले अनुराग दिने उड़ी जाउथिले से शून्य मार्गरे पड़ी गले महाबाते गंगार मध्यरे 84 काठी गंगा गभीरे पड़िले सबु पाप नासी दुहे पंचत्व पाइले से काले वैकुंठर तो मिलिला क आसी दया कले ताहांकु करुणामय राशि गंधर्व किन्नर सुशोभित विष्णु जाने बसिण से दुहे गले वैकुंठ भुवने गंगारे झासीण वैकुंठपुर गले तीन कल्प परिजन्ते सुख भोग कले तहु विष्णु आज्ञा पाई मंचे उतपति पवित्र तो कूले जन्मी हेले नृपति गंगारे जे नमराई तार पुण्य नाही भोग भुंज बाकी भुंजीबाकु ए क्षतिरे जन्म हई चिरकाल पुत्र पौत्री भोग ए भुंजीबे अंते पुणी सही वैकुंठ पुरे जीवे से गंगा सगरु एही दिव्य ज्ञान पाई पुणी जाई वैकुंठे बसिबे दुई भाई धन्य से गंगा महिमा ता नाम जे धरे ब्रह्मत्यादि महापात करू तरे जे हृदय भावई गंगा गंगा नारायण कोटि जन्म पापनाशी बसे वैकुंठेण शुणिलटी राजा तुम्भ पुत्रंक चरित आम्भे महापापी काहू हईबु मुकत पितृद्रोही पत की जे महापापी वर इह पर दुई लोके सुख नाही तार ब्रह्महत्यादि पापु तरई से जन मातृपितृद्रोहरे जे नाही निस्तारण बहु दुखे प्राणी पुण्य वृक्ष संचितांती पितृद्रोही कुठर रे बेगे नाश जाती सब पुण्य राशि माने तुला प्राय जान पितृद्रोही पाप अग्नि भस्म करे पुण पिता माता सेबे जे प्रसन्न तांकु हरि तांकु जे न सेबे से हरिंक बैरी पिता माता उपरे देवताओ नाही जे तांकु न भजई से हरिंकी न पाई पिता माता न भजई जे विप्रजन हरि गुरु दुहे तांकु नुहंती प्रसन्न उत्तम पदार्थ पिता मातांकु जे दियंती साक्षात रूपरे हरि भगता करंती पितार भक्ते मंचे थांती जे बेदिन केते कोटि जुग नरके हुअंती से लीन मुपुणी पूर्वरे पितृद्रोही पापी वर केउ काले गंगा मते करिबे उद्धार नम गंगा देवी गजननी जन माता चतुर्दश भुवन रे भक्ति मुक्ति दाता
ଯେଉଁ ଜନେ ନିତ୍ୟ ଗଙ୍ଗା ନାମକୁ ଧରନ୍ତି କୋଟି ଜନ୍ମ ପାପ ନାଶୀ ବୈକୁଣ୍ଠେ ବସନ୍ତି। ଗଙ୍ଗା ଗଙ୍ଗା ବୋଲି ଅହର୍ନିଶି ଯେ ଭାବଇ ତାର ପାପ ନାଶୀ ଗଙ୍ଗା ମୁକତି ଦିଅଇ। ଏତେ କହି ଗଙ୍ଗାକୁ ଚିନ୍ତିଲେ ଖବର ସୁକ ଗଦ ଗଦେ ଚକ୍ଷୁ ବହେ ଅଶ୍ରୁଧାର। ଗଙ୍ଗା ଗଙ୍ଗା ବୋଲି ଖଗ ଉଚ୍ଚ ଡାକ ଦେଲା ପିତୃଦ୍ରୋହ ପାତକ ସେ ସକଳ ନାସିଲା। ଧାଇଲା ନିଶ୍ଚଳ ମନେ ଗଙ୍ଗା ନାରାୟଣ ପାପ ନାଶ ଗଲା କୃପା କଲେ ଭଗବାନ। ଗୁଦ୍ରବାଣୀ ଶୁଣି କରି ରାଜା ହେଲା ମୋହ ନଗଲା ମନରେ ପ୍ରେତ ଲାଗିଲା ସନ୍ଦେହ। ବିଚାର ଏଇ ଖଗବର କିଏ ବା ଦେବତା ମିଥ୍ୟା କି କହିଲା ସବୁ ପୂର୍ବର ବ୍ୟବସ୍ଥା। କେମନ୍ତେ ଜାଣିବି ଏହା ପ୍ରମାଣ କରିଣ କିଏ ବା କହିବ ପ୍ରତେ ଯିବି ମୋର ମନ। ହେମନ୍ତ ବିଚାରୀ ରାଜା ମନରେ ଭାଳଇ ଗଙ୍ଗା ନାମ ଧରନ୍ତେ ନାସିଲା ପାପ ସେହି। ଆକାଶରେ ଦୈବୀ ବାଣୀ ହୋଇଲା ତୁରିତ ଉଦ୍ର ଯା ଭାସିଲା ରାଜା ଜାଣ ଏହା ସତ୍ୟ। ଶୁଣି ମନ ଭଦ୍ର ରାଜା ଆନନ୍ଦେ ହୋଇଲା ଗଙ୍ଗା ନାମ ଧରିଣ ପାତକ ବିନାଶିଲା। ଶୁଣି ରାଜା ପୁତ୍ର ମାନେ ପାତକ ନାଶିଲେ ଗଙ୍ଗା ନାରାୟଣ ନାମ ସମସ୍ତେ ଭଜିଲେ। ବୈକୁଣ୍ଠପୁର ତ ମିଳିଲା ଯେ ଆସି ଗୁଦ୍ର ଗୁଦ୍ର ପତ୍ନୀ ମୁକ୍ତ ହେଲେ ତହିଁ ବସି। ଗଙ୍ଗାର ମହିମା ଯହୁଁ ଶାଗୁଣା ଭାସିଲା ତକ୍ଷଣେ ପାତକ ନାଶି ସ୍ୱର୍ଗରେ ବସିଲା। ଧନ୍ୟ ସେ ଗଙ୍ଗା ମହିମା ଜାଣ ନାବାନଳ ସ୍ମରଣେ ପାତକ ରାଶି ଦହଇ ସକଳ। କେତେ ପାପୀ ଗୁଦ୍ର ଗଙ୍ଗା ନାମ ଯେ ଧଇଲା କ୍ଷଣେ ଯେ ବିଳମ୍ବ ନାହିଁ ମୁକତି ଲଭିଲା। ଗଙ୍ଗାଙ୍କ ମହିମା ସେ ହୁଁ ଶୁଣନ୍ତି ଶୁଣାନ୍ତି ସବୁ ପାପ ନାଶି ସେ ବୈକୁଣ୍ଠପୁର ଯେ ଯାଆନ୍ତି। ହରିଭକ୍ତ ରତ୍ନମାଳା ବୋଲି ଏ ଗୀତ ଯେ ଶୁଣଇ ଶୁଣାଇ ସେ ହୁଅଇ ମୁକତ। ପାର୍ବତୀଙ୍କ ଆଗେ ସବୁ କହନ୍ତି ଈଶ୍ୱର ଗଙ୍ଗାର ମହିମା ଶୁଣି ପାପ କର ଦୂର। ସେହି ଗଙ୍ଗା ନାରାୟଣ ଶ୍ରୀପଦ୍ମ ଚରଣ ବିପ୍ର ନୀଳାମ୍ବର ଦାସ ପଶିଲା ଶରଣ। ଇତି ଶ୍ରୀପଦ୍ମ ପୁରାଣେ କ୍ରିୟା ଯୋଗ ସାରେ ହରିଭକ୍ତି ରତ୍ନମାଳା କଥା ପ୍ରବନ୍ଧେ ପରସଗର ଗୁଧ୍ର ଚରିତେ ଗଙ୍ଗା ମହିମା କଥନେ ନାମ ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟ।